बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे मज़ेदार और सेहत से भरपूर डाइटिंग के लिए, या अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है, जैसे सर्दियों में हमें नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, उसके लिए जो कहवा पिया जाता है उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। हमें 3 से 4 अदद लौंग चाहिए, एक इलायची चाहिए क्योंकि मैं ये एक कप बना रहा हूँ। थोड़ी सी सब्ज़ पत्ती ले लें, थोड़ी सी जो काली पत्ती है जो आम घरों में यूज़ होती है ब्लैक टी, वो ले लें। एक आधा लीमू ले लें, एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा ले लें तकरीबन 1 इंच का, और सौंफ थोड़ा सा ले लें, और अदरक के 2 से 3 छोटे टुकड़े, और थोड़ा सा जो है ये सूखा हुआ मेरे पास पुदीना है ये ले लें। तो ये 5 से 6 चीज़ें आपको चाहिए। इनसे बहुत ही सेहत बख्श और इंतहाई मुफीद जो कहवा है वो बनेगा। तो सबसे पहले हमने देगची में पानी डाल लिया और उसमें ये सारी चीज़ें हमने ऐड कर दी। सिर्फ हमने चीनी ऐड नहीं की, वो हम बाद में ऐड करेंगे। तो देखें, हमने देगची में ये सारी चीज़ें डाल ली और मीडियम सी आंच पे इसको हमने चूल्हे पे रख दिया। अब हम इसके बॉयल होने का वेट करेंगे। ये चीज़ें देखें जितनी भी हमने डाली हैं। अदरक जो है ये आपको पता है खांसी के लिए बहुत मुफीद है। दालचीनी जो है वो आपके जिस्म को गर्म रखती है और नज़ले ज़ुकाम में मुफीद है। अब हम इसमें थोड़ी सी चीनी डाल देंगे। मैं चीनी कम पीता हूँ इसलिए थोड़ी सी डालेंगे, आप हस्बे ज़रूरत डाल सकते हैं। ये हमने तकरीबन 1.5 कप पानी का लिया था और इसको हम इतना पकाएंगे कि ये 1 कप रह जाएगा। और देखें ये जो मिंट वगैरह के और सब्ज़ पत्ती के जो जो उसके पत्ते होते हैं, पत्तियाँ होती हैं, वो पानी में जब खिल जाएं इस तरह अच्छी तरह से, और जो आपकी सब्ज़ इलायची है वो भी फूल जाए, तो आप समझ लें कि आपका कहवा जो है वो रेडी हो गया है और इन्होंने अपना असर कहवे में छोड़ दिया है। ये देखें अभी इसकी रंगत भी चेंज हो गई है, बहुत खूबसूरत कलर इस पर आ गया है। और बस इस मौके पर हम इसको उतार लेंगे। इसको उतार कर हम इसको जो है वो छाननी से छान लेंगे और आपका कहवा जो है वो तैयार है। ख़ुद भी पिएं और बच्चों को भी बना कर दें। ख़ास तौर पर सर्दियों के सीज़न में ये बहुत मुफीद है। और जो लोग वैसे भी सर्दियों के अलावा भी जो लोग डाइटिंग वगैरह करना चाहते हैं, जो वेट लॉस करना चाहते हैं, उनके लिए एक बेहतरीन चीज़ है। तो मैं ख़ुद इसको काफ़ी अरसे से इस्तेमाल कर रहा हूँ वेट लॉस के लिए, और ये बहुत मुफीद है। ये आपके जो डाइजेशन है उसको बेहतर करता है, आपकी सेहत को बेहतर करता है। आपका जो नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है, जो आपके गले में ख़राश होती है या रेशा होता है, उसको ख़त्म करने में बहुत मुफीद है। क्योंकि इसमें सारी जो हैं वो ऑर्गेनिक चीज़ें पड़ी हुई हैं। सारी जो हैं जैसे मिंट हो गया है, पुदीना है, फिर सौंफ है, ये आँखों के लिए सौंफ बहुत मुफीद है। फिर इसमें दालचीनी है, सब्ज़ इलायची है, ये आपके मैदे के लिए बहुत अच्छी है। दालचीनी आपके जिस्म को गर्म रखती है, और जो अदरक है वो खांसी के लिए बहुत मुफीद है। तो मिला जुला के ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपके जो नज़ला ज़ुकाम और सर्दियों के मौसम के लिए बहुत मुफीद हैं। और अगर आप लोगों ने अपना वेट लॉस करना है, आपके जिस्म फैटी हैं, आप थोड़ा मोटापे का शिकार हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही मुफीद रेसिपी है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। शुक्रिया।